चलो गाइस, आज मैं आपका माइंड रीड करने की कोशिश करता हूँ। सबसे पहले आप अपनी मम्मी का नाम सोचो, दिमाग में बार बार उसे रिपीट करो। आपकी मम्मी के नाम का जो लास्ट लेटर है उससे आप एक देश का नाम सोचो। सोच लिया? आपने जिस कंट्री का नाम सोचा है उसका जो लास्ट लेटर है उससे आप एक फ्रूट का नाम सोचो। सोच लिया? और आपने जो फ्रूट सोचा है उसका जो लास्ट लेटर है उससे आप एक बर्ड का नाम सोचो। सोच लिया? और आपने जो बर्ड सोची है ना उसको एक बार आप कमेंट में लिख दो भाई, बाद में क्या पता कोई चीटिंग कर दे। तो आपने जो बर्ड सोची थी क्या वो ये थी?